चलिए दोस्तों, लेके आ गया हूं आपके लिए और एक जबरदस्त वीडियो। और मेरे सामने दोस्तों ये जो बॉक्स है, इसके अंदर जो स्मार्टफोन है, दिस इज द फर्स्ट डायमेंसिटी बेस्ड स्मार्टफोन इन इंडिया। जी हां, मैं बात कर रहा हूं OPPO Reno5 Pro 5G की, जो डायमेंसिटी 1000+ पे आता है, जो 5G का प्रोसेसर है। बहुत सारी चीजें दोस्तों इस फोन में ऐसी है जो मुझे बहुत अच्छी लग रही है, एटलीस्ट ऑन पेपर। देखेंगे, सब कुछ देखेंगे दोस्तों, खोलेंगे इस बॉक्स को, करेंगे इसका अनबॉक्सिंग, देंगे आपको मेरे फर्स्ट इंप्रेशंस। लेकिन दोस्तों उसके पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए, ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम एक नया वीडियो अपलोड करते हैं। OPPO Reno Pro 5G निकालते हैं प्लास्टिक, ऑलराइट। एंड और क्या है बॉक्स के ऊपर? नाइस बॉक्स, थोड़ा अलग है, पेस्टल ग्रीन कलर का बॉक्स है दोस्तों। ऑलराइट दोस्तों, ब्लैक बॉक्स है, प्लेन का नहीं है, स्मार्टफोन का बॉक्स है, ब्लैक बॉक्स। ऑलराइट, खोलते हैं। व्हाट इज देयर? ओके, फर्स्ट कम्स द डॉक्यूमेंटेशन, सिम कार्ड टूल, और कुछ है नहीं, दैट्स अबाउट इट। एंड वी हैव नाइस TPU केस, लुक एट दिस, अच्छी केस है। दिस इज द फोन, रखते हैं साइड में। और क्या है बॉक्स के अंदर? लेट्स फाइंड आउट। ऑलराइट, सुपर वूक चार्जर है दोस्तों। दिस इज अ 65 वॉट चार्जर, USB Type-C केबल, एंड नाइस, ये है ईयरफोन्स। जी हाँ, USB Type-C ईयरफोन्स है। इसका मतलब अनफॉर्चुनेटली दोस्तों 3.5 mm जैक नहीं है, ऐसे लग तो रहा है। चलिए ठीक है, लेट्स कीप एवरीथिंग असाइड। अब फोन के पास देखते हैं। वाओ, ऑलराइट, वेरी नाइस। दोस्तों ये जो फोन है इतना पतला है, एंड इट इज, माय गुडनेस, इट इज वेरी लाइट। 7.6 mm थिकनेस है दोस्तों इसकी, एंड दिस लुक्स प्रीमियम, सीरियसली प्रीमियम। लुक एट दिस, ग्लास बैक है दोस्तों इसका, OPPO की ब्रांडिंग है, और जब कलर्स गिरते हैं अलग अलग ब्लू के कलर्स दिखते हैं। दोस्तों ये जो है, ये रेनो ग्लो डिजाइन, मतलब OPPO कहता है रेनो ग्लो डिजाइन है, छोटे छोटे माइक्रो डायमंड्स के जैसे हैं, एंड दैट फील्स रियली नाइस। इसमें ये एक ब्लू कलर है और दूसरा है ब्लैक। दोस्तों ये जब फोन आप हाथ में लोगे, आई एम टेलिंग यू, यू आर गोइंग टू लव दिस फोन। वैसे पोर्ट्स और बटन्स के बारे में बात करूं तो नीचे की तरफ आपको 3.5 mm जैक नहीं दिखेगा, बाकी सब दिख रहा है। लेफ्ट हैंड साइड में वॉल्यूम रॉकर है, ऊपर डिजाइन्ड फॉर रेनो लिखा हुआ है, एंड नॉइस कैंसलिंग माइक्रोफोन है। राइट हैंड साइड नाइस ग्रीनिश टिंज के साथ पावर ऑन ऑफ बटन। सिम का ट्रे जो है दोस्तों वो नीचे की तरफ है, एंड इट इज ऑलराइट, इट्स अ डुअल नैनो सिम कार्ड स्लॉट। ये देखिए जो केस आती है दोस्तों, लेट्स, ठीक ठाक है केस। ड्रॉप टेस्ट, ओ माय गॉड, नथिंग। लेट्स ट्राई अगेन, नथिंग। वैसे फोन पे दोस्तों स्क्रैच गार्ड जो है वो मुझे दिख रहा है, वो भी आता है साथ में इनसाइड द बॉक्स। वंस अगेन आई विल से, आई लव द इन हैंड फील। करते हैं वेट इसका, 178-179 ग्राम्स है। बट आई टेल यू व्हाट, एक बात बताऊं, जब मैं हाथ में पकड़ता हूं दोस्तों, इट फील्स एज इफ 160-165 ग्राम्स। लाइट वेट लगता है ये फोन। ऑलराइट, बाहर की तरफ तो देख लिया दोस्तों, अब वक्त होता है फोन के अंदर क्या है वो सब देखने का। लेट्स स्टार्ट द फोन। वैसे दोस्तों जब तक फोन चालू हो जाता है और हम सेटअप करते हैं, आपको अगर हमारी अनबॉक्सिंग अच्छी लगती है, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और बताइए 1 घंटे के अंदर, यू नो व्हाट हैपेंस। वाओ दोस्तों, लुक एट दैट स्क्रीन, सीरियसली आई एम टेलिंग यू, 6.5 इंच का स्क्रीन है, एमोलेड आता है, 90 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट है, 10 HDR10+ का सपोर्ट भी आता है। अगर आप बेजल्स के पास देखोगे, दे आर नॉन एग्जिस्टेंट। जी हाँ, बिल्कुल भी नहीं दिखते हैं साइड के। ऊपर के और नीचे के जो बेजल्स हैं दोस्तों वो भी बहुत पतले हैं। I'll tell you what, I'm impressed with this display. And screen brightness के बारे में बात करूं, it is very bright. ये देखिए, अभी भी आप देखोगे it is hardly 10-15% bright, फिर भी I'm sure कैमरा में आप देखोगे तो इट इज क्वाइट ब्राइट। चलिए दोस्तों बात करते हैं स्पेसिफिकेशंस के बारे में। और जैसे मैंने बताया दोस्तों, ये पहला फोन है जो डायमेंसिटी 1000+ प्रोसेसर पे आता है। 5G है इसके अंदर, एक ही वेरिएंट आता है, रैम रोम 8GB प्लस 128GB, UFS 2.1 है, LPDDR4X रैम टाइप। और दोस्तों बैटरी के बारे में बात करूं, इट इज 4350 mAh की बैटरी विथ 65 वॉट फास्ट चार्जिंग। और दोस्तों आधे घंटे में आपकी जो बैटरी है 0 to 100% हो जाएगी, आधे घंटे में। थिंक अबाउट इट।
दोस्तों बात करते हैं कैमरा के बारे में। 64 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का रेयर सेटअप है। और मैं कहूं आपको दोस्तों, इट इज अ गुड थिंग कि उन्होंने 64 मेगापिक्सल किया हुआ है एंड नॉट 108 मेगापिक्सल के पीछे नहीं गए, क्योंकि मैंने कुछ फोटोज निकाले इसके साथ रेयर कैमरा के साथ एंड टेल यू व्हाट, नॉर्मल कंडीशंस में आई रियली लाइक द फोटोज। स्पेशली अगर आप कलर वगैरह देखोगे बहुत ही अच्छे आए हुए। कुछ मैं स्क्रीन पे आपको फोटोज दिखा रहा हूं, जरूर देखिएगा। अगर आपको चाहिए तो मैं इसका डिटेल रिव्यू भी जरूर करूंगा आपके लिए। वैसे लो लाइट में भी पोस्ट प्रोसेसिंग जो है दोस्तों बहुत अच्छी है, कलर्स लो लाइट में भी अच्छे दिखते हैं। सो ओवरऑल जो इमेजेस आते हैं रेयर कैमरा के साथ, आई लाइक इट। और हाँ दोस्तों, सेल्फी में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर मिलता है लेफ्ट पंच होल कैमरा में। सो अगेन सेल्फी के बारे में भी यही कहूंगा कि नॉर्मल लाइटिंग कंडीशंस में जो स्किन टोन्स वगैरह है बहुत अच्छे दिखते हैं। इनफैक्ट आप इसके साथ जो फोटोज निकालोगे सेल्फी एंड रेयर कैमरा के साथ, यू आर गोइंग टू लाइक इट। जैसे मैंने कहा, आपको अगर अच्छे लग रहे हैं स्क्रीन पे जो फोटोज देख रहे हो, नीचे कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं वीडियो के बारे में। एंड 4K 30 FPS तक आप वीडियो शूट कर पाओगे। बट एक फीचर है दोस्तों AI हाईलाइट वीडियो, जिसकी वजह से वो बेसिकली लाइटिंग कंडीशंस वगैरह देखता है और उस हिसाब से पोस्ट प्रोसेस करता है। फॉर एग्जांपल बैकलाइट हो, आप जब वीडियो खींच रहे हो तो जनरली फेस जो होता है वो डार्क आ जाता है, तो AI हाईलाइट वीडियो फीचर जो है दोस्तों, वो आपका फेस जो है लिट अप वगैरह करेगा। लो लाइट कंडीशंस में भी जो वीडियोस आप खींचोगे, दे आर क्वाइट डिसेंट। एंड फाइनली अगर आप कैमरा ऐप के पास देखोगे दोस्तों, बहुत सारे फीचर्स आते हैं। जैसे मैंने बताया आपको, AI हाईलाइट वीडियो तो है ही, ड्यूअल व्यू वीडियो मोड आता है दोस्तों। बेसिकली आगे का और पीछे का कैमरा एक ही टाइम पे आप इस्तेमाल कर पाओगे। साथ में आपको AI कलर पोर्ट्रेट मोड मिलता है, अल्ट्रा स्टेडी वीडियो 3.0 मिलता है, 960 FPS स्लो मोशन वीडियो है, 108 मेगापिक्सल का भी मोड आता है। जी हाँ, 64 मेगापिक्सल कैमरा है लेकिन 108 मेगापिक्सल मोड है, लेकिन डोंट यूज इट, आई विल टेल यू व्हाट। चलिए दोस्तों बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। एंड डायमेंसिटी 1000 प्लस इज अ गुड प्रोसेसर। मैं कहूंगा एक बजट फ्लैगशिप वगैरह जो होता है उस लेवल का ये प्रोसेसर है। अंतुतु स्कोर अगर मैं बात करूं 4,40,000 के करीब आता है। अगर मैं क्वालकॉम के साथ कंपेयर करूं तो इट इज अराउंड 855 प्लस, 855 प्लस के बीच में आता है। गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो वी प्लेड COD दोस्तों, वेरी हाई सेटिंग्स पे भी आप खेल पाओगे। और जितना भी हमने खेला, बिकॉज ऑफ दैट स्क्रीन डिस्प्ले जो है इतना अच्छा है, एमोलेड स्क्रीन है, खेलने में बड़ा मजा आया, बहुत कम फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह दिखे। सो ओवरऑल ग्रेट परफॉर्मेंस ऑन दिस वन। वैसे दोस्तों डेली यूसेज में अगर आप कहोगे गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में, मैंने बताया आपको इतना अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस है। डेली यूसेज में तो मक्खन है दोस्तों, स्पेशली बिकॉज ऑफ दैट 180 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट। जो रिस्पॉन्स टाइम मिलता है जब आप आइकन पे टच करते हो, यू विल कम टू नो, यस 180 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट। ओएस के बारे में बात करते हैं। दिस हैज गॉट कलर OS 11.1 विच इज बेस्ड ऑन एंड्रॉइड 11 एंड दिसंबर 2020 का सिक्योरिटी पैच भी आता है दोस्तों। और याद रखिए, हमारे ट्रैकिन टेक स्मार्टफोन अवार्ड्स में कलर OS 11 was the OS स्मार्टफोन OS of 2020। सो ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है, मक्खन है, बहुत मजा आता है। ओवरऑल वेरी नाइस UI। दोस्तों आई टेल यू दैट स्क्रीन, मैं अभी बहुत देर तक वीडियोस देख रहा था, मल्टीमीडिया के मामले में यू आर एब्सोल्युटली गोइंग टू लव इट। जो डिस्प्ले है दोस्तों, जो कलर्स वगैरह इतने सैचुरेटेड दिखते हैं, रेड रेड दिखता है आपको, येलो, सीरियसली इट पॉप्स आउट ऑफ द डिस्प्ले। सो ओवरऑल ग्रेट मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस। ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी है एंड डिस्प्ले सीरियसली वन ऑफ द बेटर वंस आई हैव सीन। वेरी नाइस। चलिए दोस्तों बात करते हैं सेंसर्स के बारे में। एंड सभी सेंसर आते हैं ऑब्वियसली, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, फेस अनलॉक है, दोनों भी हमने टेस्ट किए, वेरी वेरी फास्ट। चलिए दोस्तों बात करते हैं कनेक्टिविटी के मामले में। 5G है, 4G तो है ही ऑब्वियसली, वाईफाई कॉलिंग का सपोर्ट है, सो नो प्रॉब्लम्स देयर। ब्लूटूथ 5.1 है, वाईफाई 6.0 है, FM रेडियो नहीं है, नोटिफिकेशन लाइट नहीं है, बट बेजल्स ही नहीं है, किधर नोटिफिकेशन लाइट रखेंगे, बट दोज आर नॉट देयर। वाइड वाइन L1 का सपोर्ट है, इसका मतलब नेटफ्लिक्स वगैरह आपको देखना है HD पे, फुल HD पे आप देख पाओगे, नॉट अ प्रॉब्लम। एंड यस, कैमरा टू API का सपोर्ट है, इसका मतलब Gcam का पोर्ट आप इस्तेमाल कर पाओगे। सार वैल्यू विद इन लिमिट्स। सो व्हाट डू आई थिंक, व्हाट आर माय फर्स्ट इंप्रेशंस? बहुत सारी चीजें बहुत ज्यादा अच्छी है, स्पेशली दैट डिस्प्ले, आई एम इम्प्रेस्ड विद दैट डिस्प्ले। 5G है, परफॉर्मेंस भी अच्छा है दोस्तों। अगर ये फोन विद दिस डिस्प्ले एंड दिस डिजाइन लुक्स वगैरह के साथ 30-35 के बीच में आता है, आई विल से दिस इज अ गुड वन इन दैट प्राइस रेंज। सीरियसली मुझे अच्छा लगा, बट एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन प्राइस। हाँ, 40,000 के ऊपर वगैरह आता है तो ऑब्वियसली इट माइट बी अ लिटिल मोर। 8GB 128GB एक ही वेरिएंट आता है, तो मैं कहूँगा इट शुड बी अराउंड
लेस देन 35,000। अगर उसमें आता है, इट इज अ थम्स अप फ्रॉम मी। चलिए दोस्तों, दैट्स अबाउट इट इन दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, भूल गए होंगे, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो तक कीप ट्रैकिंग एंड स्टे सेफ।